السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث جس موضوع سے متعلق ہے اسی پر ہم آپ کے سامنے گفتگو کر رہے ہیں، ایمان کی شاخیں. امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے ایک روایت کو نقل کیا کتاب الایمان میں، الایمان بضع وسبعون او بضع وستون، دونوں چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، بضع وستون او بضع وسبعون، کہ ایمان کی 60 سے یا 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. عربی زبان میں اس طرح کے جملے کسی چیز کی کثرت کو بیان کرنے کے لیے آتے ہیں. فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، سب سے افضل، بہتر، اعلیٰ ترین شاخ لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ توحید کا اقرار کرنا ہے، جس کے پر الحمدللہ ہم نے پچھلے ایپیسوڈس میں باتیں تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کی، لا الہ الا اللہ پر بھی اور محمد رسول اللہ پر بھی. وَإِمَاتَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، راستے سے تکلیف دہ چیز، تکلیف پہنچانے والی چیزوں کو ہٹا دینا، یہ بھی ایمان کی ایک شاخ ہے. وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِّنَ الْإِيمَانِ، اور سب سے نچلے درجے میں جو ہے وہ اِمَاتَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ ہے، یعنی راستے میں جو تکلیف دینے والی چیزیں ہیں انہیں ہٹا دینا. اور حیا، شرم، لجا، یہ بھی ایمان کی ایک شاخ ہے. اب ہم آپ کے سامنے جو بات رکھنے جا رہے ہیں وہ ہے راستے سے تکلیف دینے والی چیزوں کو ہٹانا. یہ ایمان کی سب سے ادنا اور سب سے چھوٹی شاخ ہے، لیکن غور کیجئے کہ اسلام میں اسے بھی اہمیت دی گئی، اس کو بھی ایمان کی ایک شاخ قرار دیا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے راستوں کے بھی حقوق بتائے، جو اماتۃ الاذی عن الطریق، تکلیف دینے والی چیزوں کو راستے سے ہٹا دینے میں شامل ہے. امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الادب میں ایک روایت حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام کو منع کیا، ایاکم والجلوس بالطرقات، راستے میں بیٹھنے سے بچو. اصحاب اکرام نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ما بد لنا من مجالسنا نتحدث فیہا، کہ ہمیں راستوں میں بیٹھنا ضروری ہے، وہاں بیٹھ کر ہم گفتگو کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان ابیتم فاتوا الطریق حقا، اگر تم لوگ انکار کر رہے ہو تو ایک کام کرو، راستے میں بیٹھو لیکن اس کا جو حق ہونا چاہیے تمہیں ادا کرنا ہوگا. اصحاب کرام نے کہا کہ وما حق الطریق یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بتائیے کہ راستے کا حق کیا ہے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 حق راستے کے بیان کیے، کہا کہ کف الاذی،
तकलीफ़ देने से बास रहना है। गद्दुल बसर, निगाहों को नीचे रखना है। तकलीफ़ देने वाली चीज़ों से बचना है, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना है। वरद्दुस्सलाम, और कोई सलाम करे तो उसका जवाब देना है। वल अमरु बिल मारूफ व नहय अनिल मुनकर, और लोगों को भली बात कहना है, बुरी बातों से रोकना है। ये रास्तों के हुकूक है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए। ज़माना पुराना था, लोग रास्तों पर बैठा करते थे, चौराहे वगैरह है। आज भी आप देखिए कि जो देहाती इलाके हैं वहाँ पर लोग रास्तों में बैठकर गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, तुम्हें बैठना वहाँ पर ज़रूरी है, तो फिर एक काम करो, जो उसका हक होना चाहिए तुम्हें अदा करना होगा। सबसे पहली चीज़ रास्तों के हक के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निगाहों को नीचे रखने का हुक्म दिया, इसलिए कि ख़वातीन, औरतें ये रास्ते से गुज़रती हैं, अगर वहाँ मर्द बैठे हुए हैं या खड़े हुए हैं और उनकी निगाहें औरतों के पर, ख़वातीन के पर पड़ें, तो इसका नतीजा बड़ा ख़तरनाक निकलता है, ख़वातीन को तकलीफ़ होती है। और ख़ास तौर से नौजवान तबका जो इसीलिए रास्तों के पर जमा रहता है ताकि औरतों के साथ छेड़खानी करें, ये शरी हुक्म के बिल्कुल ख़िलाफ़। एक तो औरतों के साथ बदतमीज़ी होती है, दूसरे रास्ते में आप तकलीफ़ दे रहे हैं। निगाहों को नीचे रखना है, गद्दुल बसर, अपनी निगाहें नीचे रखिए ताकि ख़वातीन को आने जाने में तकलीफ़ ना हो। वक़फ़ुल अदा, अगर कोई तकलीफ़ देने वाली चीज़ नज़र आ जाए तो फिर उसे तुमको हटा देना है। अब ये तकलीफ़ देने वाली चीज़ें रास्ते में बहुत सारी हो सकती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले के अंदर सारी चीज़ों को समेट दिया। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जानबूझकर या गलती से कहिए, चाहे आप उसको गलती से करें या जानबूझकर, लेकिन बहरहाल वो रास्ते में तकलीफ़ देती है चीज़ें। फलों के छिलके फेंक देते, ख़ास तौर से केले के छिलके, जिसकी बुनियाद के पर चलने वालों को तकलीफ़ होती है, लोग फिसल कर गिर जाते हैं, ये कफ़ुल अदा है। ठीक है, एक आदमी ने गलती की, उसने कुछ चीज़ फेंक दी, अब दूसरे की जिम्मेदारी ये बनती है कि उसको रास्ते से हटा दे ताकि दीगर लोगों को उससे तकलीफ़ ना पहुँचे। कफ़ुल अदा, रास्ते में अगर देख रहे हो तो उसको रास्ते से हटा दिया जाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कई रिवायतों को नकल किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र किया कि एक आदमी जो रास्ते से गुज़र रहा था, उसने देखा कि एक कांटेदार शाख ये रास्ते में आ गई थी और लोगों को तकलीफ़ दे रही थी आने जाने में। तब उसने कहा कि मैं इस शाख को रास्ते से हटा दूंगा ताकि आने जाने वालों को तकलीफ़ ना हो। चुनांचे उसने उसको हटा दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी बुनियाद के पर उसको जन्नत में जगह दी। बुखारी ही की दूसरी रिवायत में है कि उसने कोई अच्छा काम नहीं किया था, इसी एक अच्छे काम की बुनियाद के पर अल्लाह ने उसको जन्नत दे दी। सोचिए कि शरीयत इस्लामिया की निगाह में रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ों को हटा देना कितना बेहतरीन अमल है, कि अगर आदमी के नामे आमाल में कुछ भी नहीं, सिर्फ यही एक अमल है कि उसने रास्ते में एक तकलीफ़ देने वाली चीज़ को देखा, उसको हटा दिया, चाहे वो शाख हो, फलों के छिलके हों जिसके पर से लोग फिसल कर गिर जाते हैं, कोई भी चीज़। हम देखते हैं कि रास्ते में कील है, अगर वो किसी के पैर में छुप जाए तो तकलीफ़, गाड़ियों के टायर में लगने से गाड़ियों के टायर पंचर हो जाते हैं, वो एक तो अलग तकलीफ़, या इस तरह की सुइयाँ, जो भी चीज़ आती हैं, ये सारी चीज़ें रास्ते में तकलीफ़ देने वाली हैं। गलती करने वाले ने गलती की, उसने उसे फेंक दिया या अनजाने में उससे गिर गई, अगर उसने जानबूझकर किया है तो यकीनन ये बहुत बड़ी गलती है, लेकिन दूसरों की जिम्मेदारी ये बनती है कि उसको रास्ते से हटा दे ताकि दीगर लोगों को तकलीफ़ ना हो। उसका फ़ायदा ये है कि अगर रब्बुल आलमीन उस अमल की बुनियाद के पर खुश हो गया तो ये हमारे लिए जन्नत में जाने का ज़रिया बन सकता है, जैसा कि बुखारी की रिवायत मैंने अभी आपके सामने पेश की। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके पर लोग तवज्जो नहीं देते, जो कि रास्ते में चलते हुए तकलीफ़ पहुंचाते रहती है, ख़ास तौर से सवारियों के मामले में। हम देखते हैं कि कुछ लोग बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ पब्लिक पैलेस पर, जहां पर आम लोग रहते हैं, हाईवे एक अलग मसला है, जहां लोग मौजूद हैं, आने जाने में लोग मिलते जुलते रहते हैं,
अगर वहाँ से तेज रफ्तारी के साथ अपनी गाड़ी को भगाया जाए तो दीगर लोगों को तकलीफ पहुँचती है, नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों की आदत तो ये है कि बिला वजह हॉर्न के पर हॉर्न बजाते रहते हैं, ये भी एक तकलीफ़ देने वाला अमल कि आप बिला वजह लोगों के कानों को ख़राब कर रहे हैं, उनके मिजाज को बिगाड़ रहे हैं। पार्किंग के अंदर मसाइल पैदा होते, लोग ऐसी जगहों के पर गाड़ियां पार्क कर देते हैं कि आने जाने वाले को तकलीफ़ होती है, या इस अंदाज से गाड़ियां पार्क कर देते हैं कि जहां तीन चार गाड़ी खड़ी होनी चाहिए एक ही खड़ी हो पाती है। ये सारी चीज़ें रास्ते में तकलीफ़ देने वाली शुमार की जाती है। रास्ता एक इज्तिमाई मिल्कियत है, ये सोसाइटी की प्रॉपर्टी है, सारे लोगों का उसके पर हक है। आप तकलीफ़ देकर सारे लोगों के मुजरिम बन रहे हैं। इसलिए इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत को नकल किया, मन अदल मुस्लिमीन फ़ी तुरुकिहिम वजबत अलैहि लानतुहुम, कि अगर कोई शख्स लोगों को रास्ते में तकलीफ़ देता है, उनके रास्ते में तकलीफ़ पहुँचाता है, तो उसके पर उनकी लानत वाजिब हो जाती है, वो उनकी लानत का मुस्तहिक बन जाता है। इसलिए कि एक आदमी नहीं, रास्ते से गुजरने वाले हज़ारों लोग होते हैं। किस किस को आप तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं? जितने लोगों को तकलीफ़ पहुंचेगी उतने लोगों के गुनाह इस तकलीफ़ पहुंचाने वाले के पर लागू होंगे और इसके सर के पर लाद दिया जाएगा। तो ये मामूली अमल नहीं है, यहाँ अगर थोड़ी सी भी गलती की गई तो इसका खमियाजा बहुत सारे लोगों को भुगतना पड़ता है, उसका नुकसान बहुत सारे लोगों को उठाना पड़ता है, और उसी एतबार से इस गलती करने वाले को सज़ा मिलेगी जिन जिन लोगों को उसकी ज़ात से तकलीफ़ पहुंची है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल मज़ालिम में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत किया, मन ज़लम क़ीद शिबरिन मिनल अर्ज़ तुविक़हु मिन सबी अर्ज़ीन। आज हम देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह सरकार अतिक्रमण को साफ़ करने की कोशिश करती है, तजावुज़ात जिसको कहा जाता है, यानि आपका जो हक नहीं है रास्तों के पर, या अपने मकान से ज़्यादा बनाकर आपने जगह को घेर लिया, इसके पर एक्शन लिए जाते रहते हैं। बहुत बेहतरीन अमल है, और इस्लाम ने तो इस चीज़ के बारे में 1400 साल पहले ही हुक्म दे दिया। जो रिवायत मैंने पेश की वो अतिक्रमण के ख़िलाफ़ थी, तजावुज़ात के ख़िलाफ़ थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन ज़लम क़ीद शिबरिन मिन अलग, एक बालिश्त ज़मीन अगर किसी की ज़ुल्म के तौर पर नाजायज़ तरीके से कब्ज़े में ले ली, तुविक़हु मिन सबी अर्ज़ीन, उससे क़यामत के दिन सात ज़मीनों का तौक पहनाया जाएगा। सोचिए कितना बड़ा जुर्म है, सज़ा कितनी संगीन है, सात ज़मीनों के तौक, एक बालिश्त ज़मीन नाजायज़ तरीके से कब्ज़ा करने के नतीजे में कितनी संगीन सज़ा मिलेगी। और दूसरी रिवायत में है, शई अम मिन अल अर्ज़, कुछ भी ज़मीन ले ले। अब आप गौर कीजिए, एक बालिश्त लोग कितनी बड़ी बड़ी ज़मीनें या ओपन स्पेस के पर नाजायज़ तरीके से कब्ज़ा करते हैं, या वो ज़मीनें जो किसी और की होती है या सरकार की होती है उसके पर कब्ज़ा कर लेते हैं, घर बना लेते हैं, मकानात बनाते हैं, दुकानें बना ली जाती है, ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं। अगर आप वाक़ियतन हकीकी मुस्लिम बनना चाहते हैं तो उसके लिए लाजिम है कि किसी भी ज़मीन के पर, चाहे वो सरकारी हो या किसी की भी ज़मीन हो, नाजायज़ कब्ज़ा करने से बचिए, अतिक्रमण करने से बचिए, वरना ये चीज़ दुनिया में आप अपने आप को बचा सकते हैं, क़यामत के दिन आप इससे नहीं बच सकते, ये आपके गले का तौक बन जाएगी, गले में लपेट दी जाएगी सात ज़मीनों की शक्ल में। रास्ते में तकलीफ़ देने वाली चीज़ें बहुत सारी होती हैं। हम देखते हैं कि बसा औक़ात कुछ लोग अपने घरों के सामने, हालांकि उन्हें सरकार की तरफ से इजाज़त नहीं होती है, स्पीड ब्रेकर बना देते हैं, या अपने घरों के सामने गड़े खोद लेते हैं। क्यों? ताकि तेज़ रफ्तारी के साथ कोई वहां से ना गुज़रे। ये आप क्या काम कर रहे हैं कि आपके घर के बच्चों को बचाने के लिए सारे लोगों की सेहत को दांव पर लगाते, गड़े बना लेने की बुनियाद पर गाड़ियां जब उसमें कूदती है लोगों की रीढ़ की हड्डी को तकलीफ़ पहुंचती है। कितने पेशेंट ऐसे होते हैं जिससे उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। आप अपने घर के दो चार बच्चों को बचाने के लिए इतने सारे लोगों को तकलीफ़ पहुँचाए, नहीं। ये रास्ते में तकलीफ़ देने वाली चीज़ है कि आप अपने घर के सामने इस तरह हरकत कर रहे हैं। और एक काम किया जाता है,
नालियां हैं, ठीक है, उसे बना लिया जाता है, सामने गंदगी है, उसमें गंदे पानी है। अब लोग आते जाते हैं, गाड़ियां जब उस पर से गुजरती है तो पानी के छींटे उड़ते हैं, गाड़ी चलाने वाले के ऊपर भी आते, और अगर कोई शख्स करीब है उसके ऊपर भी छींटे जाते। ये सारी तकलीफ़ों का बाइस बनते हैं वो लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के ऊपर तवज्जो नहीं दे रहे। हुकूकुल इबाद के मामले में संगीन मुजरिमीन है जो अपनी ज़ात से लोगों को तकलीफ़ पहुँचाते हैं। हकीकी मुस्लिम तो वो होता है जिसकी ज़ात से किसी भी मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, चाहे वो ज़बान से हो या उसके हाथ से या उसके किरदार से। ये हकीकी मुस्लिम की पहचान है। आप अगर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि अपने अमल के ज़रिए इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने का ज़रिया बन रहे हैं और अपनी आखरत को भी तबाह बर्बाद कर रहे हैं। कुछ लोग अपनी खिड़कियों से, गर्मी का टाइम होता है तो लोग कूलर को बाहर निकालते हैं, बाहर की साइड से निकालते हैं अंदर हवा लेने के लिए। अब आने जाने वाले लोगों को उससे तकलीफ़ होती है। बसा औकात तो ऐसा होता है कि अगर गलियां तंग हो और रात का वक्त हो, वहां लाइट ना हो, आने जाने वाले कितने लोग उससे टकरा जाते हैं, सर में लग जाती है, चोटें आ जाती हैं। बताइए, क्या रास्ते में तकलीफ़ देने वाली चीज़ नहीं है? लोग बहुत जगह के पर ये चीज़ें देखी गई, इंतहाई घटिया और गंदी हरकत, इस्लाम जिसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है और ऐसी चीज़ों के करने के मामले में सख्त एक्शन लेता है, चाहे वो देहात हो या बाज़ ऐसी बस्तियां भी जो शहर के किनारे पर होती है। लोग रास्तों के ऊपर दिन हो या रात हो, पेशाब और पाखाने के लिए बैठ जाते हैं कज़ाए हाजत के लिए। अब उनका बैठना भी लोगों के लिए तकलीफ़ का बाइस। गुज़रने वाले में सभी होते हैं, मर्द हैं ख़वातीन हैं। अगर मर्द बैठा है तो ख़वातीन और मर्द दोनों को तकलीफ़ है, औरतें बैठी है तो सभी को तकलीफ़। उसके बाद जो गंदगी फैला कर जाते हैं वो भी आने जाने वाले सारे लोगों के लिए तकलीफ़ का बाइस। अभी हम देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क के अंदर स्वच्छ अभियान चल रहा है। आप अगर गौर करें तो ये जो बेहतरीन तहरीक है, सफाई की मुहिम है, वाकईतन काबिल सताइश है। इस्लाम ने इसके बारे में 1400 साल पहले ही मुसलमानों को हुक्म दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतना भी कहा, जैसा कि मुस्लिम की रवायत में है, अत्तुहूरु शत्रुल ईमान, पाकिजगी आधा ईमान है। लिहाजा अपने घरों को साफ रखने के साथ साथ अपने आंगन को, अपनी गलियों को भी साफ रखिए ताकि दीगर लोगों को आपकी ज़ात से तकलीफ़ ना पहुँचे। और ये कज़ाए हाजत बाहर निकल कर करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों के बारे में कहा, जैसा कि बुखारी की रवायत है, कब्रों से गुज़र रहे थे, दो कब्रों के पास से जब आपका गुज़र हुआ, कहा कि इन दोनों को अजाब दिया जा रहा है। और अजाब देने की वजह आप लोग उसे मामूली समझते हैं, लेकिन वो चीज़ मामूली होने के बावजूद तुम्हारे एतबार से मामूली है, लेकिन वही चीज़ अजाब कब्र का बाइस बन जाती है। दो शख्स कौन कौन लोग थे, उन्होंने क्या जुर्म किया था, क्या गलती की थी, इसकी बुनियाद के पर कब्रों में अजाब दिया जा रहा था। अम्मा अहदुहुमा फला यस्ततिरु मिनल बौल, उनमें का एक शख्स पेशाब करते वक्त तो सतरपोशी नहीं करता था, जिसे हम कहते हैं कि पर्दे की आड़ में लोगों की निगाहों से छिप कर कज़ाए हाजत करना। अब जो लोग रास्तों के पर इस तरह की हरकतें करते हैं, क्या वो शरीयत इस्लामिया के ख़िलाफ़ नहीं है? और जो हमारी हुकूमत इसके बारे में एक्शन ले रही है उसके भी ख़िलाफ़ है? ये शरी एतबार से भी और हुकूमत के कानून के एतबार से भी इंतहाई गलत कदम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पेशाब और पाखाने के वक्त तो आड़ का इस्तेमाल किया जाए और रास्तों में तकलीफ़ देने के लिए कज़ाए हाजत ना की जाए। क्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले आज से मना कर दिया था? दूसरा कौन था? दूसरा वो था यमशी बिन नमीमा, चुगलखोरी करता, इधर की बात सुनने के बाद उधर लगा था, जाके दो लोगों के दरमियान लड़ाई झगड़ा पैदा हो, दुश्मनियाँ पैदा हो, एक दूसरे से नफरत बढ़े। ये हरकत ऐसी है जिसकी बुनियाद पर कब्र में अजाब दिया जाता है। ला यस्ततिरु मिनल बौल, पेशाब पाखाने के वक्त तो सतरपोशी करना चाहिए, पेशाब के छींटों से बचने की कोशिश करना चाहिए। ये सारी चीज़ें इस ज़िम्न के अंदर शामिल है। रास्ते में तकलीफ़ देने वाली चीज़ों में
और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, अगर हम उसके पर गौर करें तो हमें महसूस होगा। हम देखते हैं कि बसा औक़ात लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ को या कचरे वगैरह को जमा करने के बाद उसमें आग लगाकर छोड़ देते हैं, लेकिन अगर उसको यूं ही छोड़ दिया जाए उसमें आग के कुछ असरात बाकी रह जाते हैं। अब अगर उसको हवा मिले या इधर उधर फैले तो दीगर लोगों को तकलीफ़ देती है, उससे मज़ीद आग के लगने का ख़तरा होता है। ख़ास तौर से अगर आसपास में जलने वाली चीज़ें हैं तो ये बहुत ही मुज़ीर है, बहुत नुकसानदायक है, इसलिए इस बारे में एहतियात करना चाहिए। बसा औक़ात हम देखते हैं कि लोग रास्तों में ऐसी चीज़ें लाकर छोड़कर चले जाते हैं जिससे आने जाने वाले को बहुत तकलीफ़ होती है। घर में अगर चूहा मर गया है, बिल्ली मर गई है या कुत्ते मरे हुए रोड पर लाकर छोड़ दिया, अब कुछ दिन के बाद उसकी बदबू जब फैलना शुरू होती है तो ये आस पास आने जाने वाले सारे लोगों को हैरान और परेशान कर देती है। सोचिए कि ये जो अमल किया जा रहा है कितना तकलीफ़ दे। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्तों के हक़ बताते हुए कहा, कफ़ुल अज़ा, तकलीफ़ देने से अपने आप को बचाना है। अगर ये काम नहीं करते हैं तो फिर समझ लीजिए कि इसका जुर्म बहुत संगीन है। रास्ते में आमतौर से हम ये भी देखते हैं कि लोग गाड़ियों के पर जा रहे हैं, गाड़ियाँ चलाते चलाते अचानक टर्न ले लेते, पीछे वाला परेशान, ना आपने इंडिकेटर दिया और ना ही कोई ऐसा इशारा किया, पीछे वाले को तकलीफ़। आदमी गाड़ी चलाते वक्त तो अचानक थूक देता है, पीछे वाले के पर गया तो उसको तो तकलीफ़ होगी। इन सारी चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, ये रास्ते में तकलीफ़ देने वाली चीज़ें हैं। शरीयत इस बात की इजाज़त नहीं देती है कि आप रास्ता चलते हुए दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाएँ, बल्कि रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ों को हटाना है। आम तौर से हम सीज़न के मौके पर देखते हैं, जैसे ईद है और देगर मौके के पर, लोग अपनी दुकानों के सामने किसी दूसरे को तजावुज़ात के तौर के पर जो उनके दुकान के सामने होता है या मकान के सामने जगह दे देते हैं, उसका किराया भी वसूल करते, जबकि त्यौहार के मौके पर लोगों की भीड़ बढ़ने से तकलीफ़ बढ़ जाती है, लोगों को आने जाने में बहुत तकलीफ़ होती है। आज शरी एतबार से आप गौर कीजिए कि जो ज़मीन आपकी है नहीं, आप उसके पर दूसरों को, पहली गलती तो ये कर रहे हैं दूसरों को दुकान बनाने या ठेला लगाने की इजाज़त दे रहे, दूसरी गलती ये कि उसके पर से आप किराया वसूल करते हैं। किस एतबार से आपकी ये आमदनी जायज़ होगी? जब वो ज़मीन आपकी है नहीं तो आप उससे किराया लेते क्यों हैं? और दूसरी बात, लोगों को तकलीफ़ पहुँचाने के लिए आप तजावुज़ात कायम कर रहे हैं, अतिक्रमण कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें खिलाफ़ शरीयत है। आप ये जो काम कर रहे हैं शरी एतबार से आपकी आमदनी जायज़ नहीं होगी। और दूसरी बात यह कि लोगों को तकलीफ़ पहुंचाकर इस तरह पैसे कमाना, वो भी नाजायज़ तरीके से, जुल्म के पर जुल्म बन जाता है। रास्ता चलते वक्त ख़वातीन को भी एक बात के पर खुसूसी तवज्जो देना चाहिए। हम देखते हैं कि अगर किसी को तवक्कुल अलल्लाह, अल्लाह के पर मुकम्मल एतमाद और यकीन की मिसाल देखना है तो ख़वातीन को देखें। रास्ते में सफ़ बनाकर चलती हैं, दो हैं तीन हैं, पूरी सफ़ बनाकर रास्ते से जा रही हैं। अब पीछे से जो सवारियां आ रही हैं उन्हें तकलीफ़ होती है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अदा करने के बाद जब ख़वातीन को देखा कि बीच रास्ते से जा रही थी, आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बीच रास्ते के पर तुम्हें नहीं चलना है, अलैकुन्न बिहाफ़ाति तरीक, तुम्हें रास्ते के किनारे से चलना चाहिए। चुनांच सहाबियात ने जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म को सुना, फौरन उन्होंने रास्ते के किनारे चलना शुरू कर दिया। इतना ज़्यादा वो रास्ते के किनारे से जा रही थी कि उनकी एबा, उनकी चादरें दीवारों से मस हो जाया करती थी, दीवारों से उलझ जाया करती थी। इतना हुक्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने का जज्बा था। मोहतरम नादरीन, वक्त हो चुका है इस एपिसोड के अख्तिताम का। इंशाल्लाह रास्ते में जो तकलीफ़ देने वाली कुछ चीज़ें और रह गई हैं जिसकी बुनियाद के पर आम लोगों को तकलीफ़ पहुंचती है, वो बातें लेकर हम आइंदा एपिसोड में आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।